बच्चों हम ड्राइंग की नेचर करेंगे, ठीक है। ड्राइंग के बारे में उसकी नेचर जो होती है उसकी ड्राइंग करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम सूर्य को ग्रहण सन होता है जो उसको ड्रॉ करेंगे, ठीक है। ये क्या है? सन। आप इसे ड्रॉ करो इसमें एंड स्केच में से। क्या नाम है आपका? क्या नाम है? ठीक है, इसमें को आप करवा दो। जल्दी जल्दी करो। वेरी गुड, आपने बहुत अच्छा किया। देखो इन्होंने कितना अच्छा किया है। ये देखो है ना, सन को ड्रॉ किया। अब आप करो, आओ नीचे। ये मून को करो ड्रॉ आप। इसमें क्या करो, इसमें मून पे रन करो। ये क्या है? मून। ठीक है। नेचर हमारे लिए बहुत जरूरी है, जैसे कि सन हो गया, मून हो गया, पहाड़। आप यूज करते जाओ आप इसे। सन हो गया, पहाड़ हो गए, पेड़ पौधे, ये हमारे लिए बहुत जरूरी है ना। ये हमारी डेली के काम में आने वाली चीजें हैं जो बहुत जरूरी है। आप बहुत अच्छा कर रहे हो, करो जल्दी जल्दी। जैसे मैं अब आपको हाफ कर दिखाती हूँ, ठीक है। इसमें ऐसे ऐसे रन करनी है हमें, ऐसे ऐसे करके, ठीक है। ये क्या हो गया? मून हो गया, ठीक है। अब क्या, ये क्या आ गई? माउंटेन्स, ठीक है। अब हम माउंटेन्स करेंगे, ठीक है। माउंटेन्स करो आप, माउंटेन्स। हाँ जी, सभी में बनने हैं। जल्दी जल्दी करो। आपने देखे ऊंचे ऊंचे पहाड़ देखे हैं? टीवी में देखे होंगे ना। अब आप पेड़ करते हैं। अब ये है ट्री, आप करो आगे। ये क्या है? ट्री है ये। इसको इस वाले पार्ट को ब्राउन, आपने देखा होगा ट्री कितने सारे ट्री होते हैं। इस वाले पार्ट को ब्राउन रंग से करना है।